आप देख रहे हैं डार्क फाइल्स। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर। उस दिन मैं काम से कहीं बाहर गया हुआ था जब मुझे मेरे दोस्त राकेश का फोन आया। फोन पर उसने बताया कि उसके दादाजी अब इस दुनिया में नहीं रहे। ये सुनकर मुझे भी काफ़ी दुख हुआ क्योंकि वो मुझे भी राकेश की तरह ही मानते थे। खैर मैंने राकेश से बोला, पर भाई मैं तो काम से बाहर आ गया हूँ, तुम लोग अंतिम संस्कार कर दो क्योंकि मैं शाम से पहले नहीं आ पाऊँगा। इस पर राकेश ने अच्छा ठीक है बोलकर फ़ोन रख दिया। मैं भी फटाफट अपना काम निपटाने लगा ताकि जितना जल्दी हो सके राकेश के यहाँ पहुँच सकूँ। तकरीबन शाम के 6:30 बजे मैंने राकेश के यहाँ जाने के लिए ट्रेन पकड़ ली और करीब 2 घंटे बाद यानी रात के 8 बजे राकेश के गांव उतर गया। फिर रिक्शा का सहारा लेकर राकेश के घर में काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। शायद राकेश के सारे रिश्तेदार आ रखे थे और उसी भीड़ में मुझे इसी गांव का मेरा एक दोस्त बबलू दिखा। इससे पहले कि मैं उसके पास जाकर बात करता, बबलू भीड़ के अंदर से होकर कहीं चला गया। खैर मैंने राकेश के पास जाकर उसकी हालत देखी तो उसकी हालत बहुत ख़राब थी। रो रो कर उसकी आंखें लाल पड़ चुकी थी। मैंने राकेश से कुछ देर बातें करी। इन्हीं सब के दौरान मैंने उससे पूछा, बबलू भी आया है, उससे मिला तू? इस पर राकेश की तरफ से जो जवाब आया वो किसी को भी हैरानी में डाल सकता था। क्या बबलू? पर यह कैसे हो सकता है? वो तो 3 सालों से लापता है। मगर मेरी आंखें गलत कैसे देख सकती हैं? हालांकि अगर मैं चाहता तो बबलू वाली बात को लेकर आगे भी बढ़ सकता था, मगर इस मौके पर मुझे ये करना ठीक नहीं लगा। इसलिए मैंने विषय बदलते हुए बात को रफा दफा कर दिया। कुछ देर और हमने बातें की। फिर जब लगा कि अब निकलना चाहिए तो मैंने राकेश के हाथों में थोड़े पैसे थमाते हुए कहा, ये रख, कुछ पैसे हैं, इन्हें दादाजी के काम क्रिया में खर्च कर देना। अब मैं निकलता हूँ। इस पर राकेश बोला, पर अभी कैसे जाएगा तू? अभी कोई ऑटो नहीं मिलेगी स्टेशन जाने के लिए? जिस पर मैं बोला, पैदल ही चला जाऊंगा, तू चिंता मत कर। फिर राकेश बोला, अच्छा सुन, तू जिस रास्ते से आया ना उससे मत जाना, दूसरा रास्ता है, थोड़ा लंबा पड़ेगा, मगर उसी से जाना। हालांकि मैं जाने वाला तो उसी रास्ते से था, मगर बात आगे ना बढ़े इसलिए मैंने राकेश की बात पर झूठी हामी भर दी और चलता बना। वैसे तो ऑटो में होने के कारण यहाँ आते वक्त उतना समय नहीं लगा था, मगर अब रास्ते पर ना तो कोई ऑटो दिख रहा था और ना ही कोई और सवारी। सिर्फ खामोशी और घने काले अंधेरे को छोड़कर कुछ नहीं था। ऊपर से रास्ते के दोनों बाजू घना जंगल होने के कारण आसपास कोई घर भी नहीं था। गांव का जैसा नाम था वीरानगढ़, असल में दिखता भी वैसा ही था। मेरे जहन में अभी भी बबलू वाली बात ही घूम रही थी कि उस भीड़ के पास अगर वो बबलू नहीं था तो कौन था। खैर मुझे भी अब यही लगने लगा था कि शायद मेरी आंखों को धोखा हुआ होगा, क्योंकि मैं भी आखिरी बार बबलू से 3 साल पहले ही मिला था। अभी मैं आगे बढ़ ही रहा था कि तभी बादल गरजने की जोरदार आवाज़ आई। इसका मतलब था कि बारिश आने वाली है और मैं इस बारिश में भीगना कतई पसंद नहीं करूँगा। इसलिए मैंने अपने पैरों की रफ्तार बढ़ा दी। मगर कहते हैं ना, नसीब के आगे किसी की नहीं चलती। अचानक ही बहुत तेज बारिश शुरू हो गई। मुझे इतना भी वक्त नहीं मिला कि मैं भागकर कहीं पनाह ले सकूं। आसपास कुछ भी ना दिखने पर मैं पास ही में एक पेड़ के नीचे खड़ा हो गया, मगर हवा और बारिश इतनी तेज थी
कि मैं वहाँ भी थोड़ा बहुत भीग ही रहा था। अभी मैं अपना सिर छिपाने के लिए इधर उधर देख ही रहा था कि तभी मेरी नज़र मुझसे कुछ ही दूरी पर एक टूटी फूटी बड़ी सी बिल्डिंग पर गई। हालांकि उस वक्त वहाँ काफ़ी ज़्यादा अंधेरा था, मगर बीच बीच में बिजली की चमकाहट से मैं उस बिल्डिंग को देख पा रहा था। अंदाजे से तो वो बिल्डिंग किसी स्कूल या किसी हॉस्पिटल की तरह लग रहा था। लिहाजा मैं पेड़ों से चिपक चिपक कर उस बिल्डिंग की ओर बढ़ने लगा। फिर जब मैं उस बिल्डिंग के पास पहुंचा तो पता चला कि वो एक पुराना हॉस्पिटल है। पुराना इसलिए क्योंकि उस हॉस्पिटल की दीवारें जगह जगह से टूटी हुई थीं और ऐसा लग रहा था जैसे वहाँ कभी आग लगी हो। खैर, मैं हॉस्पिटल के दरवाजे पर ही शेड के नीचे खड़ा हो गया। बारिश अभी भी बहुत तेज थी और ऐसा लग नहीं रहा था कि 2-3 घंटा से पहले बारिश रुकेगी, और अगर ज़्यादा देर हुई तो मेरी ट्रेन भी छूट जाएगी। इन्हीं सब परेशानियों के बीच घेरा मैं हॉस्पिटल के दरवाजे पर लदने के लिए जैसे ही पीछे झुका कि वो लकड़ी का सड़ा हुआ दरवाज़ा अचानक से टूट गया और मैं पीठ के बल धड़ाम से हॉस्पिटल के अंदर जा गिरा। जमीन पर गिरते ही मेरा सर किसी ठोस चीज से जा टकराया और फिर कब मैं बेहोश हो गया कुछ याद नहीं। पता नहीं कितनी देर बाद, मगर जब मेरी आंख खुली तो मेरे सर के पास बबलू बैठा था। मुझे बेहोशी से जागता देख बबलू बोला, उठ गया तू? और राकेश के घर पर जब तूने मुझे देखा तो मेरे पास आया क्यों नहीं? इस पर मैं बोला, पर राकेश तो बता रहा था कि तू 3 सालों से गायब था। इस पर बबलू बोला, हाँ, गायब तो था। बहुत लंबी कहानी है, चल रास्ते में बताता हूँ। फिर मैं और बबलू उस हॉस्पिटल से निकलकर स्टेशन की ओर बढ़ने लगे। कुछ देर तक चलने के बाद भी जब बबलू कुछ नहीं बोला तो मैंने ही कहा, हाँ बोल, क्या बताने वाला था ना तू? मेरी बात सुनकर बबलू ने बोलना शुरू किया, सुन, बात आज से करीब 3 साल पहले की है। वो हॉस्पिटल जहाँ अभी हम लोग थे ना, वो पहले चालू था, मगर हमारे गांव का जो भी रोगी उस हॉस्पिटल में जाता था वो कभी वापस नहीं लौटता था, क्योंकि उस हॉस्पिटल में जो भी जाता था हॉस्पिटल वाले उसकी किडनी, आँख सब कुछ निकाल लेते थे। मगर बहुत जल्दी गांव वालों को इस बात का पता चल गया और उन्होंने हॉस्पिटल को आग लगा दिया। बबलू की ये सारी बातें सुनकर मैं बोला, पर 3 साल से तू कहाँ गायब था? वो तो तूने बताया ही नहीं। इस पर बबलू बोला, आज से करीब 3 साल पहले एक रात अचानक ही मुझे किसी काम से बाहर जाना पड़ा। फिर जब मैं यानी बबलू गांव लौट रहा था तभी बारिश शुरू हो गई। चूँकि मैं उस हॉस्पिटल के काफ़ी नज़दीक था इसलिए वहीं रुक गया, मगर तभी हॉस्पिटल वाले मुझे ज़बरदस्ती अंदर ले गए और मेरे शरीर का चीरफाड़ करके किडनी और आंखें निकाल ली और मैंने वहीं दम तोड़ दिया। बबलू की यह बात सुनकर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। मुझे मेरे कानों पर यकीन नहीं हो रहा था, पर फिर भी मैंने डरते डरते बबलू से पूछा, इसका मतलब तू मर चुका है? इस पर बबलू बोला, हाँ भाई, एक काम करेगा, ये सब बात मेरे घर में बता दे, क्योंकि मेरी माँ अभी भी मुझे खोजती रहती है। और इतना कहते हुए बबलू जब मेरी ओर पलटा तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि बबलू की आंखें नहीं थीं, बस आंखों की जगह 2 काले काले गड्ढे थे। इतने में ही बबलू मुस्कुराते हुए मेरी आंखों से ओझल हो गया, मगर मैं डरा नहीं और वहीं रुककर राकेश को फ़ोन लगाकर सब कुछ बता दिया। फिर मैंने और राकेश ने मिलकर बबलू के घर वालों को भी सब बता दिया। उस दिन के बाद से बबलू की आत्मा मुझे कभी नहीं दिखी, मगर आज भी वीरानगढ़ गांव के लोगों का ये कहना है
कि जब वो लोग उस हॉस्पिटल के पास से गुजरते हैं तब उन्हें बबलू की दर्दनाक चीखें सुनाई देती हैं। अब ये सच है या झूठ ये तो भगवान जाने, मगर हाँ, इस दुनिया में इंसान और भगवान के अलावा आत्माएं भी होती हैं, इस पर मैं पूरा यकीन करता हूँ। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मैं आर्यन जल्दी ही मिलूँगा आपसे ऐसी ही एक कहानी के साथ।